ओए बेटा, आगे का रास्ता बता ना। क्या बे, मैं तुझे बच्चा दिख रहा हूँ क्या? तुम्हारी आंखें खराब है। माफ करना प्लीज अंकल, रास्ता बता। तुम अभी भी गलत ही बोल रहे हो। अच्छा मालिक, रास्ता तो बता दीजिए। अभी भी नहीं बताऊंगा। हीरो जी, क्या मैं आपको हीरो जी कह सकता हूँ ना? ओके, तुम सीधा जाओगे तो आगे पड़ेगा 3 चौराहे। तो एक चौराहे को छोड़ने के बाद लेफ्ट हो जाना, उसके बाद राइट जाना, वहीं पे 20 लोग खड़े होंगे, वहीं पे पूछ लेना। तुम मेरे को पागल बना रहे हो, सीधे बोलो मुझे नहीं पता है। मुझे सब पता है।